guys, this is Uwais Khan. Welcome my new vlog. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रही है उवैस असील फार्म और मैं अब जा रहा हूँ अपनी फार्म पर। मैं आपको अपनी मुर्गों का शो दिखा रहा हूँ। अस्सलाम वालेकुम उवैस खान। उवैस खान, आपके हाथ में क्या है यार? ये हमारे घर का पट्टा है, लासानियों में से है। ठीक है, इसका शौक करवाए अपने सब्सक्राइबर के लिए, अपने फॉलोअर के लिए इसका शौक करवाए कि देख ले, इसी मज़े ले। ये भाई इसका फेस है, ये चिकन माशाल्लाह बहुत खूबसूरत, बहुत आला क्वालिटी का चीज़ है भाई। इसने दूसरी मुर्गी से लड़ाई की थी ना, हाँ तो ये चूंकि इसने गिरा दिया, ये और निकाला है इसने। ठीक है, ठीक, चलो इसका शौक ठीक, माशाल्लाह। इसका मौसम चल रहा है ना, बिल्कुल तो मुर्गा जो है ना वो सही नहीं है। ठीक है, कुछ देर बाद या कुछ हफ्ते बाद वो बहुत खूबसूरत लगेगी। इसका दुम देख के बहुत खूबसूरत दुम है, लॉन्ग टेल वाली है। इसकी चोरस मिली है। अवैस भाई बहुत अच्छी मुर्गे पालते हैं, बहुत अच्छी शौकीन है। मैं इसका शौक़ आपको दिखा रहा हूँ अपनी कैमरे की आंख पर। बहुत खूबसूरत, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह। चलो अब इसको नीचे छोड़ता हूँ। हमारे अब ये कुरैश में तो मेरे ख्याल से आप लोगों को अच्छा नहीं लगेगा, लेकिन जब ये कुरैश मुकम्मल करे तो ये बहुत खूबसूरत है। ये उवैस भाई के घर का पट्टा है, इसकी बड़ी लासानी का बच्चा है और मेरे ख्याल से अब ये 16-17 महीनों का है पट्टा है। आप हमारी YouTube का चैनल सब्सक्राइब करें और मज़ीद हम आपको अच्छी अच्छी मुर्गे लेंगे और आपको दिखाएंगे और इसका शौक़ करवाएंगे आपके साथ।